मनोज जी आपके लिए बहुत ही बेहतरीन शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। इत्तेफाक से यह हादसा हुआ है कि इत्तेफाक से यह हादसा हुआ है, चाहत से मेरा वास्ता हुआ है, वास्ता हुआ है। दूर रहकर बड़ा बेताब था दिल मनोज जी, कि दूर रहकर बड़ा बेताब था दिल, पास आकर भी हाल बुरा हुआ है, पास आकर भी हाल बुरा हुआ है। आई मिस यू एंड आई लव यू मनोज जी। आपसे बहुत सारे प्यार करते हैं हम।